हाय गाइस, आई एम सिमी। वेलकम बैक टू माय चैनल। सर्दियां शुरू हो गई हैं गाइस, तो ऐसे में सभी के साथ प्रॉब्लम हो जाती है। ज्यादातर बच्चों को बहुत ज्यादा प्रॉब्लम हो जाती है। सर्दी, खांसी, जुकाम होना शुरू हो जाता है। तो आज गाइस मैं आपके लिए एक ऐसी रेमेडी लेके आई हूँ। अगर आप इसका यूज करोगे गाइस तो आपकी सर्दी, खांसी, जुकाम जो है 2 दिन में ही गायब हो जाएगा। तो इसके लिए गाइस आपको क्या करना है, आपको गाइस 2 कप पानी लेना है फ्राई पैन में, और इसमें जो है 2 चम्मच जीरा डालना है। 10 पत्ते जो है इसमें तुलसी के डालने हैं। 2 चम्मच इसमें जीरा डालना है और 10 पत्ते इसमें जो है तुलसी के डालने हैं। और एक इसमें अच्छी तरह कूट के आप अदरक डाल दीजिए। इसको आपको बॉईल करना है। जब तक बॉईल करना है जब तक कि 1 गिलास ना रह जाए, 2 गिलास से 1 गिलास ना रह जाए, जब तक आप इसको बॉईल कर लीजिए। और इसे जो है आपको गर्म ही पीना है। आपका जो सर्दी, खांसी, जुकाम है वो 2 दिन में ही गायब हो जाएगा और आप बिल्कुल सही हो जाओगे। तो गाइज, अगर आप सर्दी, खांसी, जुकाम से परेशान हैं तो इस रेमेडी को जरूर यूज कीजिएगा। बहुत ही ज्यादा इफेक्टिव है। एंड अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। मैंने और भी वीडियोस डाल रखी हैं स्किन केयर से रिलेटेड, मेकअप की एंड हेयर स्टाइल्स की, वो भी आप देख सकते हो। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। टिल देन बाय बाय, टेक केयर।